الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العظيم. بزرگان محترم، معزز بھائیو، دوستو، عزیزو، حضرات علماء کرام، آپ نے مختلف عناوین پر ہمارے بچوں کی تقریریں، مکالمات اور نعتیں سنی. جتنا میں نے سنا، اگر اسی پر کچھ نہ کچھ کہا جائے تو بہت دیر ہو جائے گی. معاشرہ یقیناً بگڑا ہوا ہے، حالات اور مظالم کے تومار کے باوجود مومن اپنے ایمان پر نہیں آ رہا ہے، لیکن یہ ایمان پر تب آئے گا جب عذاب سر پر آ جائے گا، اور کبھی کبھی سر پر آ بھی چکا ہے، لیکن اس کے باوجود مومن اسراف، فضل خرچی، عبث، بیکار کام، لایعنی، اس سے باہر نہیں آ رہا ہے. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. تبذیر اور اسراف میں فرق ہے. اسراف کا معنی ہوتا ہے ضرورت میں ضرورت سے زائد خرچ کرنا، اس کو اسراف کہا جاتا ہے. مجھے یقیناً کپڑوں کی ضرورت ہے، لیکن سال بھر میں اگر 7 جوڑی کپڑوں سے کام چل جاتا ہے تو میں 20 جوڑی کپڑے سلاتا ہوں، یہ اسراف ہے. اور تبذیر کا معنی بلا ضرورت کے فضول خرچی کرنا، اس کو تبذیر کہا جاتا ہے. اسی لیے تبذیر کے باب میں فرمایا کہ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. جو بلا ضرورت کے فضول خرچی کرتے ہیں وہ شیطان کے بھائی ہیں، اور ظاہر سی بات ہے کہ شیطان کے سارے صفات ہیں وہ اس انسان میں موجود ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کہہ رہا ہے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. ہماری شادیوں میں جو حالات ہیں، جو ان بچیوں نے ہمارے سامنے پیش کیے، اسراف اور فضل خرچی، اور صرف ایک جوڑی کپڑا جو ایک دن کے بعد پہننے کے کام میں نہیں آتا، اور اس کے پیچھے 1.5 لاکھ 2 لاکھ روپے کا ایک سوٹ خریدا جاتا ہے جس سے کوئی فائدہ نہیں، بدن پہ انتہائی وزن ہوتا ہے. کپڑا تو وہ بہتر ہوا کرتا ہے کہ جو بدن کے لیے مناسب ہو. جو کپڑا زینت تو بن رہا ہے لیکن مناسب نہیں ہے، اسے کون کپڑا کہے گا؟ اصل تو سکون ملنا چاہیے، جس کپڑے سے سکون نہ ملے. میرے بھائیو، اگر اتنے پیسے ہم بچا کر کے اپنی اولادوں کے لیے یا امت کی اولادوں کے لیے، جو اس وقت علم حاصل کرنا چاہتی ہے لیکن غریبی کی وجہ سے آگے نہیں بڑھ پا رہی ہے، اگر ہم اپنے ان پیسوں کو ان کے پیچھے دیں گے. یہی وجہ ہے کہ کسی انگریز کا قول ہے کہ کسی قوم کو مارنا ہو تو کچھ نہ کرو، ان کو تعلیم سے دور کر دو، یہ اس کی موت خود بخود مر جائیں گی. آج ہم اسی میں مرے ہوئے ہیں. اس لیے اسراف اور فضول خرچی پر جو ہماری بچیوں نے کہا، آپ اس کو سرسری مکالمہ سمجھ کر کے نہ نکال دیں، کوئی ہنسنے کا ڈرامہ سمجھ کر کے نہ نکال دیں. وہ کچھ عبرت کی باتیں تھیں، وہ کچھ ہمارے دلوں کو کھولنے والی باتیں تھیں. ہمیں چاہیے کہ ان باتوں کو اپنائیں. بخاری شریف میں ہے کہ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے، میرے پاس 1 جوڑی کپڑے تھے. مدینے میں کسی کا نکاح ہوتا تھا، وہ بطور عاریت کے میرے پاس سے لے جاتی تھی،
और एक रात पहन कर के फिर वापस दे जाती थी। उनके शौहर ने आयशा के आरियत पर मांगे हुए कपड़ों को पहन कर जाने से उनके शौहर ने उनको निकाल नहीं दिया, इसलिए कि शौहर भी दीनदार था, औरत भी दीनदार थी। आज हमारी औरतों में भी दीनदारी नहीं है, शौहरों में भी दीनदारी नहीं है। अगर शौहर खुद यूं कह दे कि मुझे ये टीप टाप की जरूरत नहीं है, मुझे इतने महंगे सूट की कोई जरूरत नहीं है, अगर तूने 5000 का पहन लिया तो ये मेरे लिए बहुत मुनासिब हो जाएगा। अगर शौहर का डिमांड खुद हो जाए, बल्कि सख्ती से ये कह दें कि कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ लोगो अपनी बीवी को अपने बच्चों को जहन्नम की आग से बचाओ, तू चूंकि मेरे निकाह में आने वाली है इसलिए मेरी अहल है, और तुझे इसराब से बचाना जहन्नम से बचाना है, इसलिए मुझे ही तो पैसे देने हैं, तो क्यों तू इस तरह का सादा लिबास नहीं पहनती और जरूरत से ज्यादा पैसों को जमा करके रख ले ताकि कभी हमारी जिंदगी में काम आ जाए। हमारे हजरत शेख मौलाना मोहम्मद जकरिया साहिब नवर अल्लाह मरकदहु व बर्रद मजज़ाहु, हजरत के हालात में आप बीती में हजरत ने लिखा है, मैं उलमा से भी कहता हूँ कि हजरत की आप बीती पढ़ो, वो सिर्फ सवाने नहीं है बल्कि बहुत सारे रहनुमाई तरीक बयान किए गए। हजरत ने उसमें अपना एक वाकया लिखा है कि मेरा बहुत बचपना था, मेरे वालिद साहब मौलाना यहिया साहब रहमतुल्लाह अलैह ने मुझे यूं कहा कि बेटे जकरिया तकिया लाओ, तो मेरी वालिदा ने मुझे छोटा सा तकिया बना दिया था, तो मैंने कहा कि अब्बा जी मेरा तकिया लाऊं, तो फरमाया वालिद साहब ने मुझे करीब बुलाया और जोर से थप्पड़ मारा और फरमाया अभी से तेरा और मेरा कर रहा है, न तेरा है न मेरा है, सब अल्लाह का है। फरमाया बचपन के इस थप्पड़ ने दुनिया की सारी मोहब्बत को निकाल कर अल्लाह के लिए बना दिया। यह हजरत खुद लिखते अपनी आप बीती के अंदर, फरमाया मेरा मिश्कात का जमाना था और मैं दार कदीम की मस्जिद के अंदर एक दिन अव्वाबीन के लिए खड़ा हो गया और बहुत लंबी अव्वाबीन पढ़ने लगा। अगर शेख फरमाते कि मैंने लंबी अव्वाबीन का कौल बांध दिया, वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह हजरत मौलाना यहिया साहब तशरीफ लाए और नमाज ही में जोर से मारा और फरमाया चल निकल पढ़ने जा, शैतान तुझको अव्वाबीन में मुब्तला करके इल्म से महरूम कर रहा है। फरमाया कि तब हकीकत मेरी समझ में आई। तो हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह की साहब बीती को पढ़ ही जाए, उसमें हजरत ने लिखा है कि मैंने अपनी तमाम बेटियों के निकाह के मौके पर कोई लंबा चौड़ा खर्चा नहीं किया, बल्कि मैंने मेरी बेटियों को पैसे दिए और गद्दे बना कर के दिए और फरमाया बेटी मेहमान आए तो ये गद्दे सुलाने के काम में आएंगे और पैसे रख लो, कभी अल्लाह न करे शौहर पर गरीबी आ जाए तो जरूरत में काम आएंगे, बेटी हाथ न फैलाना, जिंदगी इसी पर गुजार लेना। ये है हमारे अकाबिर की दावत और अकाबिर का तरीके इस्लाह। यह अकाबिर का इसीलिए कहा जाता है कि सालिहीन के साथ रहो, या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह वकूनु मअस्सादिकीन, सालिहीन के साथ रहो। मुस्लिम शरीफ किताबुल ईमान की रिवायत है कि कयामत के दिन सालिहीन जब जन्नत में जाएंगे तो अल्लाह से कहेंगे कि अल्लाह कुछ लोग हमारे साथ नमाज पढ़ते थे, रोजे रखते थे, हज करते थे, कानू युसल्लून माना व यसूमून माना व यहुज्जून माना, और वो जन्नत में नजर नहीं आ रहे, हमने सारी जन्नत देख ली लेकिन कोई नजर नहीं आ रहा है, वो कहाँ चले गए। अल्लाह ताला फरमाएंगे कसरत मासी की बुनियाद पर जहन्नम में है, जाओ तुम लोग, तुम्हारी सिफारिश पर मैं उनको निकाल रहा हूं। फिर इनकी सिफारिश पर अल्लाह उनको निकालेगा। इस हदीस के ज़ैल में हमारे मुहद्दिसीन और अकाबिर फरमाते हैं कि इससे ये मालूम होता है कि सालिहीन की सोहबत कयामत में भी काम आएगी, अल्लाह वालों की सोहबत जो है वो कयामत में भी काम आएगी कि वो हमको तलाश करके जन्नत में ले आएंगे,
जिनके साथ हमने इफ्तारी की होगी, जिनके साथ हमने रोज़े रखे होंगे, जिनके साथ हमने नमाजें पढ़ी होगी, जिनके साथ हमने हज किया होगा, तो वो हमें तलाश करके जन्नत में ले आएंगे। तो मेरे भाइयों, इसराब से अपने आप को बचाओ, फजूल खर्ची से अपने आप को बचाओ, बिलावजा के शादियों में ये खर्च न करो। और ये हर शोहर अगर ओढ़ ले अपने ऊपर तो खुदाए पाक की कसम माशरे का ये बिगाड़ ख़त्म हो जाएगा। शोहर अगर अपने ऊपर ले ले और सख्ती के साथ कह दे कि मुझे किसी जोड़े को देखने की ज़रूरत नहीं है, मैं सादगी देखना चाहता हूँ, अगर शोहर खुद इसको जो है अपना ले तो कोई मसला ही पैदा नहीं होगा। उसी के साथ आपने एक और मुकालमा जो सुना, जिसके अंदर आपने जिन से मुतालिक तस्किरा सुना, इसमें कोई शक नहीं है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां इंसानों के नबी बनकर तशरीफ लाए, वहां जिनों के नबी बनकर भी तशरीफ लाए। सबसे पहले जो जिन आप पर ईमान लाए हैं वो नसीबीन के जिन थे। नसीबीन इराक में एक जगह है, वहां के वो जिन थे। हजरत मक्की जिंदगी में थे और जब हजरत को नबुवत मिल चुकी तो आपकी नबुवत से पहले ये शयातीन जो हैं ये आसमानों पर जाते थे और वहां की बातों को सुनते थे और आकर के नजूमियों को बताते थे और दुनिया में इस तरह की बातें फैलाते थे। लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन व खातमुर रसूल दुनिया में तशरीफ ले आए तो आसमानों का दरवाजा बंद कर दिया गया। अब ये शयातीन और जिन ऊपर नहीं जाएंगे, दरवाजा बंद हो चुका। यही वजह है कि मेराज की रिवायत में आपने सुना होगा, बहुत से लोग पूछते रहते हैं मेराज में कोई इबादत, मेराज में हजरत ही नहीं थे, वो तो इबादत लेने गए थे तो क्या इबादत साबित होगी। खामोखा के लिए इबादत का पूछते रहते हैं, कोई इबादत नहीं है, हजरत तो खुद ही यहाँ नहीं थे तो क्या इबादत साबित होगी। बहरहाल इबादत नहीं है उसके अंदर। तो मेराज में जब हजरत तशरीफ ले गए तो सही है इनकी रिवायत में है कि हर आसमान पर दरवाजे हैं और फरिश्ता जिब्रील अमीन जो हैं वो दरवाजे को खुलवाता था। तो पूछा जाता था कि कौन हो, कहाँ जिब्रील, साथ में कोई है, फरमाया हाँ, कौन, मोहम्मद रसूलुल्लाह। फरिश्ते का सवाल करना दलील है कि उसे पता है, इसीलिए वो पूछ रहा है कि साथ में कोई है, कहा हाँ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहा अच्छा आए या बुलाए गए, फरमाया बुलाए गए। सवाल दलील है कि पता है उसे, फिर भी वो दरवाजा नहीं खोल रहा है, सवालों के बाद खोल रहा है। हर आसमान पर इसी तरह हुआ। अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह फतुल मुलहिम शरे मुस्लिम में फरमाते हैं कि आखिर ये जब नबी के मेहमान थे, अल्लाह के मेहमान थे, तो ये सवाल जवाब, ये सिक्योरिटी गार्ड का मसला, ये क्यों रखा गया। फरमाया रब करीम अपने आसमानी निज़ाम को बताना चाह रहे थे कि हमारा आसमानी निज़ाम बड़ा मजबूत है, यहाँ जो चाहे नहीं आ सकता, इसलिए उतरने वाली वही में शक न करना। आपकी ये वही मजबूत तरीन वही है, जर्रा बराबर इसमें मिलावट नहीं हो सकती है। तफसीली वाकया है मेराज के अंदर, मैंने अभी इसके ऊपर वहाँ कनाडा के अंदर बहुत तफसील से गुफ्तगू की है। एक इसरा है, एक मेराज है, एक एराज है, तीन चीजें हैं। बैतुल मुकद्दस तक तो इसरा है और फिर मेराज सिदरतुल मुंतहा तक, और उससे ऊपर आराज है। आराज का माना चरना, बुलंदी। तो सिदरतुल मुंतहा के बाद अल्लाह के दरबार तक जाना, और शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह को वहम हो गया, और सारे ही लोग उस शेर को पेश करते रहते हैं कि अगर यक्सरे मुए बरतर परम फरोगे तजल्ली बसोजत परम, कि जिब्रील अमीन ने सिदरतुल मुंतहा पर साथ छोड़ दिया और फरमाया अब मैं नहीं आ सकता हूँ, जाऊंगा तो मेरे पर जाएंगे, ये गलत बात है। इसलिए कि कुरान में है कि अल्लाह के मलाइका हर वक्त आपके अर्श का तवाफ करते रहते हैं, हाफीन अल मलाइका, मलाइका अर्श को घेरे हुए हैं आपके। तो अगर फरिश्तों के पर जल जाते तो फरिश्ते जो हैं
ये अर्श के चारों तरफ कैसे खड़े रहते। मालूम होता है शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह से वहम हो गया है और लोग इसी को नकल करते रहते हैं अपने बयानों में, ये गलत है। फरिश्ते अल्लाह के अर्श तक जाते हैं। बहरहाल अल्लाह के हबीब अल्लाह के दरबार में पहुंचे। 30 सहाबे किराम से मनकूल हैं कि आपने अल्लाह को देखा है। सिर्फ हजरत आयशा उम्मी अम्मी जान रदी अल्लाह ताला ना मना फरमाती है और कहती है कि नहीं, अल्लाह को नहीं देखा। लेकिन 30 सहाबा की रिवायत जो है फौकियत रखेगी अम्मी जान की रिवायत के मुकाबले में, इसलिए कि वाकया जब हुआ है तो अम्मी जान बहुत छोटी थी और मदीने में जाकर के आपकी उम्र शरीफ जो है 7 साल की हुई और 9 साल की उम्र में हजरत के हरम के अंदर आई है, तो मेराज के मौके पर तो 3-4 साल की उम्र थी। इसलिए इन्हीं सहाबा की राय राजे होगी, जिसमें यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह जल्ला शानहु की जियारत फरमाई है। खैर, इसमें मुझे तो सिर्फ इतनी बात बयान करना था कि हजरत जब आसमानों में तशरीफ ले गए तो अल्लाह ने निजाम बताया कि हमारा निजाम बड़ा मुस्तहकम है, बहुत मजबूत है, इसलिए आप उतरने वाली वही के बाब में शक न करें। जब आप दुनिया में नबुव्वत आपको मिल चुकी तो आप मक्कतुल मुकर्रमा में फजर की नमाज पढ़ रहे थे और कुरान की तिलावत जारी थी और नसीबीन के जिन तहकीक के लिए निकले थे कि हमारा रास्ता बंद क्यों हो गया, तो एक जमात मक्के में पहुंची। उन्होंने इस कुरान को सुना तो कहा कि अच्छा, यही वो कुरान, यही वो नबी जिसकी वजह से हमारा जाना बंद हो गया। तो वो खुद ब खुद ईमान ले आए, नबी को पता नहीं है, वो खुद ही ईमान ले आए और फरमाया इन्ना समेना कुरान अजबा यहदी इला रुश्द फआमन्ना बी। उलमा ने इसी से मसला निकाला कि पहाड़ की चोटी पर अगर कोई रहता है, नबुव्वत का पता उसको नहीं है और सिर्फ अल्लाह की तौहीद का कायल हो गया, वो कयामत में नाजी होगा, नजात मिलेगी उसको। इसलिए कि ये लोग खुद ही ईमान ले आए, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो पता भी नहीं था। इन्ना समिअना कुरआनन अजबा यहदी इला रुश्द फआमन्ना बी वलन नुशरिक बिरब्बिना अहदा। ये कलाम तो अल्लाह ने उतारा फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और इनकी बातों को अल्लाह के नबी को अल्लाह ने बताया। फखरे राजी ने यहाँ एक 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 जो है एक कहावत लिखी है इस आयत के ज़ैल में, फरमाया कि कुरान में वो कौन सी आयत है जो बंदे से अल्लाह ने ली और अल्लाह से बंदे ने ली, फरमाया वो कौन सी आयत है, तो फरमाया कि ये आयत है जो जिनों का कलाम है, अल्लाह ने उसको लेकर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पर नाजिल फरमाया। तो इन्ना समिअना कुरआनन अजबा, जिनों का वजूद है इसका इनकार नहीं किया जा सकता। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतअद्दद मर्तबा जिनों में तबलीग के लिए तशरीफ ले गए। खुद अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, मुझे दायरा खींच करके बिठा गए थे और बहुत दूर हजरत तशरीफ ले गए, बातों की आवाज आ रही थी। मैंने पूछा तो फरमाया कि मैं जिनों के सवालात, फिर जिनों ने हजरत से फरमाया कि हजरत हमारे खुराक के सिलसिले में कोई बात आप बयान फरमा दे, चूंकि आप नबीउल जिन भी है इसलिए आपने फरमाया कि जब तुम्हारी हड्डियां हो, ये गोश्त की हड्डी, फरमाया उससे इस्तिंजा ना करो, इसलिए कि ये तुम्हारे भाई जिनों का खुराक है। इन्ना ताम इख्वानकुमुल जिन, हजरत ने यहां इख्वान का लफ्ज बढ़ाया। अल्लामा इब्ने रसलान शरे अबी दाऊद में फरमाते हैं, इससे मालूम होता है कि ये हड्डियां जो हम खा करके फेंक देते हैं, बशर्ते कि उस पर बिस्मिल्लाह पड़ी गई हो, जब जिन की नजर उस पर पड़ती है तो अल्लाह उस पर दोबारा गोश्त ले आता है और वो जिनों का खुराक बन जाता है। लेकिन फरमाया इब्ने रसलान ने कि इख्वान का लफ्ज बोला, मालूम होता है मोमिन जिनों का खुराक है, काफिर जिनों का नहीं है, इसलिए कि वो तभी हमारे भाई हो सकते हैं जबकि उनके पास ईमान हो। अगर ईमान नहीं है तो इस सूरत में वो हमारे भाई नहीं हो सकते हैं। तो बहरहाल जिनों का वजूद है इसका इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन हर इंसान को, हर औरत को जिन लग जाए या हर इंसान और हर औरत को जादू हो जाए,
ये बातें गलत है। ये ना 90% बातें जो हैं ये उमूमी तौर पर नहीं हुआ करती है, या तो डिप्रेशन के मरीज हो जाते हैं, या फिर कभी ढोंग हुआ करते हैं, या कभी शौहर को डराना मकसूद होता है, या कभी खुसर सास को डराना मकसूद होता है, जिसकी बुनियाद पर एक प्रोपेगंडा किया जाता है, एक तदबीर की जाती है। वरना ये अपनी जगह मुसल्लम है कि जादू और सहर अपनी जगह हक है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सहर हुआ था, लेकिन ये भी याद रख लें कि अल्लाह के नबी को साहिर के नाम का पता नहीं चला जब तक कि अल्लाह ने नहीं बताया। अल्लाह ने यह बताया कि लबीद शायर हैं जो यहूदी है, उसने और उसकी बेटी ने मिलकर तुझ पर जो है सहर किया है, जादू किया है। तो अल्लाह का नबी साहिब वही, जिसके ऊपर वही का नुजूल होता है, अल्लाह के बताए बगैर साहिर के नाम का पता नहीं चला, तो आजकल आमिलों को नाम का पता कैसे चल जाता है कि वो कभी फूफी का नाम, चचा का नाम, कभी मामू का नाम, कभी ताया का नाम, न मालूम कितनों का नाम लेकर माशरे को तबाह व बर्बाद कर देते हैं। एक फूफी से भतीजी जुदा हो जाती है, एक भतीजा चचा से जुदा हो जाता है, एक अफरा तफरी का कोहराम मच जाता है। वामिलीन, अगर मेरी बात पहुंच रही है तो याद रखो कि कते नसब या कते ताल्लुक या कते रिश्तेदारी का सारा गुना उनके ऊपर होगा। और हकीकत यह है कि ऐसे लोग जो कता कराते हैं रिश्तेदारियों में, उनकी दुआएं शबे कदर में भी कबूल नहीं होती है। ये मसला खूब याद रखे। इसलिए जब अल्लाह के नबी को बताए बगैर पता नहीं चला तो दुनिया के आमिल, ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि उन बच्चों ने हमारे सामने यही मसला खोला है। सहर अपनी जगह बरहक है। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा के बाब में रिवायतों में है कि सिंध का एक आदमी गया था और उसने कहा कि अम्मी जान से मुझे मिलना है। मैं अच्छा, लेकिन अम्मी जान शदीद बीमार है। फरमाया कि वराए पर्दा कम से कम मुझे बात तो करा दो, मैं सलाम कलाम कर लूं, मैं बहुत दूर से आया हूं, सिंध से, सिंध अफगानिस्तान में आया। फरमाया कि मैं बहुत दूर से आया हूं। फरमाया ठीक है, वराए पर्दा ले गए उनको। हजरत उरवा रहमतुल्लाह अलैह सलाम किया, अम्मी जान ने अंदर से जवाब दिया, इन्होंने बताया कि मैं बहुत दूर से आया हूँ, उम्रे के लिए हाजिर हुआ था, बहरहाल मैं आपकी खिदमत में दुआएं लेने के लिए आया हूं। तो दबी दबी अल्फाज में अम्मी जान अंदर से बोल रही थी। ये माहिर फन था अमलियात के अंदर, जो सिंधी आदमी था, इसने आवाज को सुन करके बताया कि अम्मी जान पर सहर हुआ है, अम्मी जान पर, हजरत आयशा पर जादू हुआ है। और जादू करने वाली इस वक्त अपने बच्चे का इस्तिंजा साफ कर रही है, यह भी बताया कि वो अपने बच्चे का इस्तिंजा साफ कर रही है। आयशा सिद्दीका ने फरमाया कि देखो हमारी खादिमा बरीरा, एक तो मशहूर बरीरा है रजी अल्लाह ताला ना, वो यहां मुराद नहीं, ये कोई और खादिमा थी। कहा देखो मेरी बरीरा खादिमा वो अभी क्या कर रही है, तो जब देखा तो वो बच्चे का इस्तिंजा साफ कर रही थी और उसको नहला रही थी। उसको बुलाया गया और बुलाने के बाद कहा कि सच सच बताओ कि तुमने क्या किया है अम्मी जान पर। तो उसने बताया कि हाँ मैंने ही सहर किया है। फरमाए क्यों किया? कहा तुमने मुझको मुदब्बर बनाया है और मुदब्बर मौला के मरने के बाद आजाद होता है, तुम मरती ही नहीं हो ताकि मैं आजाद हो जाऊं, तो मैंने इसलिए सहर किया ताकि तुम मर जाओ और मैं आजाद हो जाऊं। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने उस औरत को हवाले किया अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु के, और इस सिंधी से पूछा कि इलाज क्या होगा। फरमाया तीन मीठे कुओं का पानी ले आओ और उन तीनों पानी के ऊपर मुआवजात पल लो और उसके जरिए से अम्मी को गुसल करा दो, यानी तीनों को पानी को मिलाकर गुसल करा दो। अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह ताला अन्हु कूबा में गए और तीन कुओं का पानी ले आए और उसको मिलाकर मुआवजात पर करके अम्मी जान को, हजरत आयशा को गुसल दिया गया। अल्लाह ताला ने आपको उसी वक्त शिफा दे दी जैसे अभी तरोताजा हो चुकी है। यह रिवायत कहां मिलेगी?
امام محمد نے موطا امام محمد میں نقل فرمائی ہے، لیکن چونکہ عرفات کی طرح سوتے سوتے عالم بن جاتے ہیں اس لیے پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ کہاں ہے۔ ٹھیک ہے، امامہ سر پہ باندھ دیا جاتا ہے، سب کچھ ہو جاتا ہے، موطا امام محمد میں حضرت الامام محمد ابن حسن شیبانی رحمت اللہ علیہ نے باب التدبیر میں اس روایت کو نقل فرمایا ہے۔ تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ سحر بھی حق ہے، جن بھی حق ہے، لیکن ہر آدمی پر سحر یا ہر آدمی پر جن یہ نہیں ہو سکتا ہے، اور اس وقت عاملین کے تاتے بنے ہوئے ہیں اس طرح کے کہ جھوٹ اور فریب اور دھوکہ دے کر امت کو گمراہ کر دینا اور جھوٹی باتوں کے ذریعے سے امت سے پیسے وصول کر لینا۔ اللہ تعالیٰ اس غلط کاموں سے، ہمارے اکابر بھی تعویذ دیتے تھے اس کا انکار نہیں، حضرت اقدس تھانوی رحمت اللہ علیہ کے تجربات حضرت نے خود لکھے ہیں اعمال قرآنی کے نام سے۔ ہمارے علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمت اللہ علیہ تعویذ دیتے تھے جو گنجینِ اسرار کے نام سے ہیں، جو حضرت کی کتاب ہے گنجینِ اسرار، بہت مجربات باتیں اس کے اندر لکھی ہے، ان باتوں کو لکھ کر کے دے دینا چاہیے۔ حضرت گنگوہی نور اللہ مرقدہ بھی کوئی مجبور آدمی آ جاتا تھا تو تعویذ لکھ دیا کرتے تھے، لیکن اس کو پیشہ نہ بنایا جائے۔ ہمارے اکابر دیتے تھے، پیشہ نہیں بنایا، کاروبار نہیں بنایا، دیتے تھے تاکہ لوگوں کو شفا ہو جائے۔ ایک صاحب حضرت گنگوہی کے پاس آئے، فرمایا جہاں میں نکاح کرنا چاہتا ہوں نکاح ہوتا نہیں میرا، حضرت کوئی تعویذ دے دیجئے۔ حضرت نے فرمایا میں جانتا نہیں۔ فرمایا نہ حضرت، تعویذ دے دیجئے۔ اب وہ گلے پر گیا تو حضرت نے تعویذ لکھ دیا، فرمایا اپنے پاس رکھ لینا اس کو، اللہ کا کرنا کہ اس کا نکاح اسی جگہ ہو گیا۔ تو اب لوگ خوش ہو گئے، فرمایا تعویذ کھول کر دیکھو کیا لکھا ہوا ہے۔ تو اس میں لکھا ہوا تھا اللہ تیرا یہ بندہ مانتا نہیں، میں جانتا نہیں، اس کا کام کر دے۔ یہ حضرت نے لکھا تھا، یہ مانتا نہیں میں جانتا نہیں، اللہ تو اس کا کام کر دے۔ اللہ سے مدد مانگی گئی، جس کے نتیجے میں رب کریم نے اس کا نکاح کا کام کر دیا۔ تو بہرحال ہمارے اکابر نے اس کو پیشہ نہیں بنایا۔ ہمارے بزرگوں نے بہت ساری اس طرح کی باتیں لکھی ہیں جس سے شفا ہو جاتی ہے۔ تو گنجینِ اسرار کو اپنے پاس رکھا جائے، اعمالِ قرآنی کو رکھا جائے۔ حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کے مجربات ہیں کچھ، اس کو اپنے پاس رکھے جائیں۔ حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے کچھ مجربات ہیں، اس کو اپنے پاس رکھے جائیں۔ بہرحال یہ تو میں نے دو مقالمے پر گفتگو کر لی، ورنہ 16 بیان مقررین بھی تشریف لائے تھے، اس کے بعد میرے بیان کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ان کی 16 بیانی جو دھواں دار تقریریں ہو رہی تھی، میں قرآن کریم کے سلسلے میں ایک دو باتیں ذکر کر دو۔ حقیقت یہ ہے کہ قرآن کریم 40 سال کے بعد ملا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ انبیاء کرام میں صرف ایک نبی ہے جن کو ولادت کے موقع پر نبوت دے دی گئی اصول کے خلاف اللہ نے، باقی سارے انبیاء کو 40 سال پر نبوت ملی، اور وہ ہیں یحییٰ علیہ السلام۔ یاد رکھو 3 دن انسان کے لیے بڑے کتھن ہوا کرتے ہیں، ایک ولادت کا دن جب شیطان مارتا ہے، ایک موت کا دن جب دنیا سے رخصت ہونا ہوتا ہے، اور ایک آخرت کا دن جب اللہ کے پاس حاضری ہوگی۔ قرآن کریم میں یحییٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کے اس کلام کو اللہ نے نقل فرمایا، وَسَلَامٌ عَلَيَّ يَوْمَ وُلِدَ وَيَوْمَ يَمُوتُ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيَّ، یا السلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا۔ ان دونوں آیت کو نقل کر کے ہم سب کو اللہ یہ تعلیم دے رہا ہے کہ پیدا تو ہو چکے تم لوگ، تمہارے ماں باپ کی ذمہ داری تھی کہ وہ اذان پھونک دیتے، وہ تکبیر پھونک دیتے، وہ تمہارا اچھا نام رکھ لیتے، وہ تمہارے بال کاٹ کر صدقہ کر دیتے، وہ تمہارے نام پر عقیقہ کر دیتے تاکہ تمہاری حفاظت ہو جاتی۔ لیکن اب تمہارے سامنے 2 دن ہیں، وَيَوْمَ يَمُوتُ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيَّا، ایک موت کا دن اور ایک آخرت کا دن۔ فرمایا یہ تو تمہارے ہاتھ میں ہیں اور یہ بڑے کتھن دن ہیں، اللہ سے سلامتی مانگا کرو۔ موت کے موقع پر بھی سلامتی مانگو،
कैसी सलामती। मैं हमेशा एक दुआ खुद भी करता हूं, अपने दोस्तों को भी तलकीन करता हूं, उस दुआ का एहतमाम करें कि अल्लाह आना तो है ही मुझे तेरे पास, इसलिए कि कोई रहा नहीं, बहरहाल मुझे भी आना है, लेकिन अल्लाह मुझे इस तरह न बुलाना जैसे एक मुजरिम को ले जाया जाता है कि उसको बांधा जाता है, मारा जाता है, धक्के दिए जाते हैं। अल्लाह मुझे ऐसे न बुलाना, मुझे ऐसे बुला लेना जैसे एक मेहमान को बुलाया जाता है, इकराम से बुला लेना, इर्जी इला रब्बे के राजियत मर्जी या के परवाने के साथ मुझे बुला लेना। इस दुआ का एहतमाम किया जाए इंशाअल्लाह ताला, इस दुआ की बरकत से हम अल्लाह के मेहमान बन करके जाएंगे, मुजरिम बन करके नहीं जाएंगे। तो इस दुआ का एहतमाम किया जाए। तो अंबिया किराम को 40 साल पर नबुवत मिली, उसी में हमारे आका मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है, आपको भी 40 साल पर नबुवत मिली। 40 साल पर जब नबुवत मिली तो नबुवत मिलने से पहले 6 महीने तक आप गारे हिरा में तशरीफ ले गए। ये 6 महीने ख्वाबों के महीने थे, इसमें आप सच्चे ख्वाब देखते थे और जैसे ख्वाब देखते थे वैसी ताबीर सामने आती थी। अर्रुया सालिहा व रुया सादिका, दो लफ्ज आए हैं, अर्रुया सालिहा व रुया सादिका। ये दो लफ्ज इसलिए हदीस में जिक्र किए गए कि कभी सालिहा होते हैं लेकिन सादिका नहीं होते, और कभी सादिका होते हैं लेकिन सालिहा नहीं होते। ख्वाब सच्चा है लेकिन डरावना है, सालेह नहीं, और कभी साले हैं कि माशाअल्लाह 2000 की बैग मिल गई ख्वाब में लेकिन सादिका नहीं है। तो साले होता है सादिक नहीं, और सादिक है तो साले नहीं। नबी का ख्वाब सालेह भी था सादिक भी था। अल्लामा इब्न अबी जमरा रहमतुल्लाह अलैह ने एक अजीब व गरीब एक जुमला लिखा है बहजतुन नुफूस शरह बुखारी के अंदर, फरमाया कि हदीस शरीफ में आया कि आप जो ख्वाब देखते थे वो मिसल तुलुइल फज्र जो है सामने आता था। इस लफ्ज में इशारा किया कि इन्हीं ख्वाबों के बाद मोहम्मद का आफ्ताब तुलु हो जाने वाला है। अब आपका आपका आफ्ताब नबुवत तुलु होने वाला है, और ऐसा तुलु होगा कि जैसे फजर से आफ्ताब बढ़ता चला जाता है नबुवत का आफ्ताब भी बढ़ता चला जाएगा। इस बात की तरफ इशारा फरमाया। दुनिया में आफ्ताब जब तुलु होता है तो बहुत सारे चमगादड़ जो होते हैं ना, ये चामचूरिये जिसको हम गुजराती में बोलते हैं चमगादड़, ये दिन में आपको नजर नहीं आते, ये रात में निकलते हैं, इसलिए कि आफ्ताब को ये देख नहीं पाते। तो हकीकत ये है कि अल्लामा रूमी ने मारिफ मसनवी में फरमाया कि जैसे ये चमगादड़ इस जाहिरी आफ्ताब को नहीं देख पाते, इसी तरह इंसानों में कुछ चमगादड़ हैं जो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की रिसालत को नहीं देख पाते हैं, जो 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 है आपके गलत कार्टून बनाते हैं या आपके नाम पर कुछ न कुछ बक दिया करते हैं। हकीकत ये है कि ये चमगादड़ हैं, और इन चमगादड़ों के पीछे नहीं पड़ना चाहिए। ये जो हम चमगादड़ों के पीछे पड़ जाते हैं ना, इसकी कोई जरूरत नहीं है। हम अपने आका की सीरत को बयान करते रहें, बयान करते रहें, हमें उनको मनवाने की जरूरत नहीं है, हमें अपनों को मनवाने की जरूरत है। तो बहरहाल वो कुछ चमगादड़ होते हैं, ये हर दौर में रहे। उस जमाने में अबू जहल का चमगादड़ था, या अबू लहब का था, या उम्मे जमील औरा बिनते हर्ब का था, ये तरह तरह के लोग थे उस जमाने में, इसी तरह हर दौर में रहे हैं। इसलिए इनसे कभी खाइब भी नहीं होना चाहिए, कभी खौफ भी नहीं लाना चाहिए। तो बहरहाल आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुव्वत मिली, अब 6 महीने हजरत जो है गारे हिरा में तशरीफ ले जाते थे, खलवत इख्तियार फरमाते थे। इसमें बड़े फवाइद लिखे हैं। बहरहाल खलवत नबी अलैहिस्सलाम जो है हमें सबक देती है इस बात की कि बिला जरूरत जलवतों में नहीं रहना चाहिए। जितने जलवतों में रहेंगे इतने ही गुनाह हमसे सुदूर होंगे, इतनी ही गीबतें होगी, इतनी ही बुराइयां होगी, और जितने खलवत में रहेंगे इतनी ही ज्यादा हमारी हिफाजत हो जाएगी। अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े मुहद्दिस हैं। किसी ने उनसे पूछा कि हजरत आप सबक पढ़ाने के बाद तन्हाइयों में चले जाते हैं, मिलते नहीं हैं लोगों से, मजलिस नहीं लगाते, तो हजरत आपको वहशत नहीं होती? हजरत ने फरमाया
कैफा तवहशु व मई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे वहशत कैसे हो सकती है, मेरे साथ अल्लाह का नबी होता है, यानी आपकी अहादीस मुबारका है, मैं उसी में मशगूर रहा करता हूँ। तो बहरहाल हजरत ने खलवत इख्तियार फरमाए। इसी खलवत में एक दिन आप गारे हिरा में बैठे थे कि जिब्रील अमीन तशरीफ ले आए। रिवायतों में है कि इससे पहले हुजूर इस पूरी कैफियत को देख चुके थे जो अब अभी पेश आने वाली है। जिब्रील आए और फरमाए इकरा पढ़िए। आपने फरमाया मां नबेकारी, मैं तो उम्मी हूं, मैं पढ़ा हुआ हूं ही नहीं। आपको जोरों से दबाया, फिर छोड़ा, इतने जोरों से दबाया कि हजरत फरमाते हैं ताकत की इंतहा हो गई। फिर फरमाया पढ़ो, कहा मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं। फिर दबाया, तीन मर्तबा दबाया। इसमें बड़ी हिकमतें हैं तीन मर्तबा दबाने के अंदर, वरना वैसे भी कह सकते थे हम पढ़ाते हैं पढ़िए इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, हम पढ़ाते हैं तुम्हें, लेकिन ये बाद में कहा इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी, पहले क्यों नहीं कह दिया? चूंकि इसमें हिकमतें मुजमर है, या तो इशारा था उन मसाइब की तरफ जो आपको पेश आने वाले, या इशारा था उन निस्बतों की तरफ जो एक पीर को, एक मुरीद को पीर से हासिल होते हैं, और वो निस्बत निस्बत इल्काई है, निस्बत इनकासी है, और निस्बत इत्तेहादी है। ये कुछ निस्बतें हैं। आजकल तो तसव्वुफ कहां रहा, तसव्वुफ है ही नहीं, कहां तसव्वुफ हमारे पास रहा है? बस किसी से बैत हो गए, हजरत हमने आपको जन्नत में उड़ते हुए देखा, और हजरत हमने ये ख्वाब देखा, और हजरत हमने ये ख्वाब देखा, और बस खिलाफत के चक्कर में पड़े हुए हैं कि हजरत हमें खिलाफत से नवाज दें। बस हमारे हजरत शेख यूनुस साहब कुद्दस सिर्रहू फरमाया करते थे, लाखों खिलाफत ले लो, अल्लाह कब्र में ये नहीं पूछेगा तुम किसके खलीफा थे, वो ये पूछेगा मेरे मोहम्मद की अदाएं कितनी थी, हुजूर की अदाएं तुम्हारे पास कितनी थी, तुम कितनी अदाएं लेकर के आए हो, ये नहीं पूछेगा तुम किसके खलीफा थे। बहरहाल जो है इस, हमें तो अपनी इस्लाह के शेख इसलिए बनाया जाता है ताकि वो हमारी तरबियत करे, हमारी रूहानी अमराज का इलाज करे, हम उसको अपने रूहानी बीमारियां पेश करें। वो एक रूहानी तबीब है जो हमें रास्ता बताएगा। हकीम उल उम्मत हजरत अक़दस थानवी नवर अल्लाह मरकज़हु के हजरत अक्सर फरमाया करते थे हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह, भाई इंसान बनना हो तो मेरे पास आओ, सूफी बनना हो तो कहीं और जाओ, मैं सूफी नहीं बनाता हूं, मैं तो इंसान बनाता हूं। हजरत अक्सर फरमाया करते थे लोग वजीफों के चक्कर में रहते हैं, गुनाह नहीं छोड़ते। फरमाया अवाबीन न पढ़ो, चाश न पढ़ो, इशराक न पढ़ो, कुछ न करो, गुनाहों से बचो। अगर तुमने अवाबीन नहीं पढ़ी, पढ़ो नूरुन अला नूर, बहुत अच्छी बात है, लेकिन नहीं पढ़ी, अल्लाह नहीं पूछेगा अवाबीन क्यों नहीं पढ़ी, लेकिन गुनाह किया है तो जरूर पूछेगा। तो जिसका सवाल होगा उसकी तो फिक्र है नहीं, और दूसरी तरफ जिसका सवाल नहीं उसकी फिक्रों में हजरत वजीफा दे दीजिए, हजरत वजीफा दे दीजिए। हाल ये है कि कसरत वजाइब तो ले रहे हैं लेकिन कसरत जुनूब में भी मुब्तला है, बेशुमार गुनाहों में भी मुब्तला है। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा से पूछा गया कि रजुलुन कलीलुल अमल व कलीलुल जुनूब आजबा इलैक व रजुलुन कसीरुल अमल व कसीरुल जुनूब व कसीरुल जुनूब। फरमाए कि इंसान वो है जिसके अमाल बहुत थोड़े हैं, फराइज फराइज हैं, लेकिन गुनाह भी नहीं है, वो अच्छा है आपके नजदीक, या वो इंसान जो बहुत अमाल करता है लेकिन गुनाह भी बहुत करता है? हजरत ने फरमाया गुनाहों की सलामती सबसे बड़ा अमल है, गुनाहों से बचाना ये सबसे बड़ा अमल है। उम्मत वजाइब के चक्कर में तो पड़ती है। किसी ने हजरत अक़दस थानवी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा, हजरत से फरमाया कि हजरत दिल में हसद बहुत है, इलाज क्या होगा? हजरत ने फरमाया है तो सख्त करोगे? फरमाया जी हजरत। फरमाया कि जिससे तुमको हसद हो उसकी दावत करो, जिससे हसद हो, मुझे मौलाना अंजुम से हसद है तो मैं इनकी दावत करूं। मुश्किल काम है कि जिससे हसद है और उनकी दावत मैं करूं। और दूसरी बात फरमाई कि देखो जिनसे हसद हो मजलिसों में उनकी तारीफ करो, बहुत मुश्किल काम है, हसद है और मैं तारीफ करूं। हजरत ने फरमाया लेकिन करो, उसकी दावत करो और उसकी तारीफ करो। फरमाया तुम्हारे नफ्स को चोट लगेगी
लेकिन जन्नत के मुस्तहिक हो जाओगे। ये है इलाज अकाबिर के वहां, ये है हमारा तसव्वुफ। इसको कहते हैं कि कल्ब, इसको कहते हैं नफ्स, इसको कहते हैं आकल, जो हमारे अंदर लताइफ सबा रखे हुए। अब तो तसव्वुफ भी भूल भुलैया हो गया है, बस बैत हो गए, ये तसव्वुफ है। तसव्वुफ इसको नहीं कहते हैं। हमारे शाह अब्दुल कुद्दूस गंगोही नवर अल्लाह मरकदहु, जो बहुत बड़े बुजुर्गों में से और वली ये कामिल में से गुजरे हैं, जिनकी करामत ये है कि एक तवील जमाने तक लोगों ने उनके उनकी कब्र के ऊपर गुंबद बनाना चाहा, बनाते थे टूट जाता था, ये उनकी करामत थी। तो बहरहाल लंबी बातें हैं इसके अंदर। तो शाह अब्दुल कुद्दूस के पास उनके मुरीद आए और फरमाया कि हजरत कोई जिक्र तलकीन फरमाइए। तो हजरत ने फरमाया जिक्र हद्दादी ले लो। अब जिक्र हद्दादी जानते भी नहीं होंगे कि क्या हुआ करता है, कि जिक्र हद्दादी किसको कहते हैं। जिक्र हद्दादी का मतलब होता है यूं खड़े हो, कान पकड़ लो और खड़े हो, ला इलाहा, फिर बैठ जाओ, इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, इसको जिक्र हद्दादी कहा जाता है। ये सूफिया के वहां है। फरमाया ये जिक्र, अब जब हजरत उसको सिखाने लगे तो हजरत को इतना मजा आया, इतना मजा आया कि फजर की अजान हो गई। रात भर जिक्र हद्दादी करते रहे, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। तसव्वुफ कोई नानिमा के लाड़ू नहीं है कि जिसको एक आम एक आज समझ लिया गया है। हकीकत यह है कि तसव्वुफ से अपने कल्ब की इस्लाह, और कल्ब की इस्लाह वैसे ही नहीं हो जाती है। तो खैर मैं बहुत दूर निकल गया, मुझे तो यह कहना था कि वो जो तीन मरतबा दबाया गया उसमें नस्बत इन एकासी, इसलिए कि आपको जो सिखाने वाला है वो फरिश्ता है और सीखने वाला इंसान है, तो दोनों को एक कैफियत में लाना है। तो इस एक कैफियत के लिए आपको दबाया गया ताकि आप बशरी कैफियत से मलकूती कैफियत में चले जाएं, इसके लिए आपको दबाया गया। बहरहाल इसको नस्बत इल्काई और इत्तेहादी भी, नस्बत इत्तेहादी बहुत अखीर में हासिल होती है शेख के साथ, बहुत अखीर में हासिल होती है। और नस्बत इत्तेहादी किसको कहते हैं, मन तू सुदम तू मन सुदी, मैं तू हो गया तू मैं हो गया। हजरत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह के वहां रात में कुछ मेहमान आ गए। अब हजरत परेशान है, खाना नहीं है घर में, कुछ मेहमान आ गए हैं, क्या खिलाया जाए। सामने एक नानबाई था कैटरीन चलाने वाला, उसने देखा कि हजरत परेशान है, फरमाया हजरत परेशान है, फरमाया मेहमान आए, खाना कुछ नहीं, फरमाया मेरे वहां बचा हुआ है जो बेचता हूं तो बहुत सारा है, आप फरमाएं तो मैं खिला दूं। फरमाया खिला दो। अब वो खिला दिया। हजरत ने फरमाया कितने पैसे हुए, जो आपके बदले पैसे हुए वो ले लो। तो वो कहने लगा हजरत पैसे नहीं, अगर बनाना है तो मुझे आप जैसा बना दो। हजरत ने फरमाया जालिम बड़ी मेहनतों से यह मकाम होता है। वो बजिद हो गया कि मुझे बदला देना है तो इसी से। मुस्लिम शरीफ में एक रिवायत है कि एक सहाबी रजी अल्लाह तआला अनु ने फरमाया कि मैं रात में हजूर की खिदमत के लिए साथ में रहा, जब हजरत तहज्जुद के लिए उठे तो मैंने वजू कराया, और वजू कराने के बाद हजरत ने नमाज पढ़ी, मैंने भी नमाज पढ़ ली तहज्जुद। हजरत ने फरमाया सल माशी तक, जो चाहे मांग ले। तो वो कहने लगा कि हजरत रफाकत व कफिल जन्ना, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे जन्नत में आपके साथ रहना है। मांगा भी तो क्या मांगा, रफाकत तो का, हमारे जैसे होते तो 56 करोड़ का चौथाई मांगते, न मालूम क्या क्या दुआएं करवाते। चूंकि हमें तो जाहिर ही है ना, फुलूस रहमतुल्लाह अलैह की दुनिया है ये, तो यहां तो जाहिर ही है सब। और मैंने तो अपने एक बयान में कहा है कि जाहिर भी तुमको मिलेगा, कुरान से साबित है। लोग कहते हैं इबादत से सब आखिरत में मिलेगा, नहीं दुनिया में भी मिलेगा। क्या मिलेगा, फरमाए इबादत करोगे तो अल्लाह कहता है कल भी सुकून नसीब कर दूंगा। क्या ये दुनिया में नहीं है, आज सबसे बड़ी दौलत कल भी सुकून है। पैसे वालों को सुकून नहीं, दवाएं खाकर सो रहे, रातों में नींद नहीं आ रही है उनको। और अल्लाह इबादत के सदके में सुकून नसीब फरमा दे, इससे बढ़कर बदला क्या हो सकता है। तो वो सहाबी फरमाते हैं रफाकत कफिल जन्ना, हजरत में आप क्या। हजरत ने फरमाया अवगैर, अरे इसके अलावा कुछ मांग, तूने बहुत बड़ी चीज मांग ली,
فرمایا نہیں حضرت، دینا ہے تو یہی دیجئے۔ تو حضرت نے فرمایا آئینی بے کثرت السجود، فرمایا اچھا میرے ساتھ رہنا ہے نا تو کثرت سے نماز پڑھو، کثرت سے نماز پڑھو گے تو تم جنت میں میرے ساتھ رہو گے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی کی رفاقت کا عمل بتا دیا۔ معلوم ہوتا ہے ہم دعائیں کرتے رہتے ہیں نبی کی رفاقت، اور جس سے اگر صرف دعا سے رفاقت مل جاتی تو پھر نبی اس صحابی کو کہہ دیتے کہ دعا کرتا رہے، پھر عمل کیوں بتاتے؟ معلوم ہوتا ہے رفاقت چاہتے ہو تو خوب نمازیں پڑھو۔ تو باقی باللہ نے فرمایا بھئی کچھ اور لے لے، فرمایا نہیں آپ کی طرح۔ فرمایا ٹھیک ہے، بٹھایا اس کو اور بہت دیر تک حضرت مراقبہ میں دعاؤں میں رہے۔ جب اٹھے ہیں تو شکل بھی ایسی ہو گئی، اس نانبائی کی شکل بھی ایسی ہو گئی، لیکن چلنے سے پتا چلتا تھا کہ اصل باقی باللہ یہ ہے اور یہ آرٹیفیشل ہے، یہ نقل ہے۔ چونکہ وہ ایک دم سے جو چیز آئی وہ برداشت نہیں کر سکا اس کو، اور باہر نکلتے ہی اس کی موت ہو گئی۔ تو بہرحال اس کو نسبت اتحادی کہا جاتا ہے صوفیہ کی اصطلاح میں۔ تو چونکہ تیسری مرتبہ اس لیے دبایا تاکہ آپ صفات بشریت سے نکل کر ملکوتیت میں داخل ہو جائیں، تاکہ آپ اچھی طرح فرشتے سے فائدہ اٹھا سکیں، اور آپ کو اقرا بسم ربک الذی کی وحی دی گئی۔ اس کے بعد 2.5 سال تک یا 3 سال تک کوئی وحی نہیں۔ کیوں وحی نہیں دی گئی؟ اولاً تو اس وحی پر غور کر لیں، دوسرا ذرا شوق پیدا ہو جائے، اس لیے کہ ایک مرتبہ جب جی ہاں کی باتیں شروع ہو چکی ہے نا پھر بیچ میں کچھ انقطاع کر دیتے ہیں تاکہ وہ بے چینی پیدا ہو جائے۔ یہ تو سب جانتے ہیں، اس کو کہنے کی ان امثلہ کی ان مثالوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں یہ سبق میرا آزمایا ہوا ہے، سارے لوگ جانتے ہیں۔ تو جو ہے راتوں میں طویل طویل گفتگو اور حالانکہ کچھ نہیں ہے اور میں، لیکن صرف اور بیجو اور میں بات طویل کرتے چلے جاتے ہیں۔ یہی حال ہوتا ہے حضرت، جس سے محبت ہو جاتی ہے نا تو یہی مسائل ہوتے ہیں۔ تو پھر موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ سے محبت ہو گئی اور طویل کلام کیا تو کیا اشکال ہو سکتا ہے؟ ما تلک بیمینک یا موسیٰ قال ہی عصائی، کافی تھا۔ لیکن محبت میں فرمایا توقع علیہا واعش بی علی غنمی ولی فیہا معارب اخرى۔ امام غزالی کہتے ہیں میں نے خواب دیکھا ایک مرتبہ، سارے انبیاء موجود ہیں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدارت ہے بیچ میں، اور موسیٰ علیہ السلام نے حضرت سے صدر صاحب سے سوال کیا، سوال یہ کیا کہ تم نے اپنی امت کے علماء کو بنی اسرائیل کے انبیاء کے برابر کہہ دیا، حالانکہ ہمارے پاس نبوت ہے ان کے پاس نبوت نہیں۔ تو حضرت نے مسکرا کر فرمایا کہ میں نے جو کہا ہے وہ بالکل صحیح ہے، اور اگر آپ تجربہ کرنا چاہیں تو یہ میری امت کے علماء بیٹھے ہوئے ہیں، آپ پوچھ لیں ان میں سے۔ امام غزالی کہتے ہیں کہ خواب میں موسیٰ علیہ السلام کی نظر مجھ پر پڑی اور مجھے کھڑا کیا اور مجھے کہا کہ ما اسمک و اسم ابی کا، آپ کا اور ابا کا نام کیا ہے؟ تو میں نے اپنا باپ کا نام، دادا کا، پردادا کا، لمبا نسب نامہ بیان کیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہم نے آپ کا والد کا نام پوچھا تھا، اتنا لمبا تو نہیں پوچھا تھا۔ فرمایا حضرت بہت ادب کے ساتھ اولو العزم پیغمبر ہیں حضرت آپ، آیا اللہ نے اتنا ہی تو پوچھا تھا کہ ہاتھ میں کیا ہے؟ آپ نے اتوقع علیہا واعش بی علی غنمی ولی فیہا معارب، یہ کیوں فرمایا تھا؟ تو فرمایا کہ میں تو رب ذوالجلال سے بات کر رہا تھا، لذت آ رہی تھی محبت کے اندر، تو میں کیوں کلام کو طویل نہ کرتا؟ فرمایا میں بھی اولو العزم پیغمبر سے بات کر رہا تھا تو مجھے بھی لذت آ رہی تھی، میں نے کلام کو طویل کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جواب پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، حضرت مسکرائے، اشارہ تھا اس بات کی طرف کہ میں نے بحیثیت نبوت میری امت کے علماء کا مقام نہیں بیان کیا، بلکہ فہم کے اعتبار سے بیان کیا ہے کہ جو فہم موسیٰ ہے وہ فہم علماء امت ہے، میری امت کے علماء کی وہی فہم ہے جو انبیاء بنی اسرائیل کی فہم ہے، کہ آپ کا طویل کلام جس بنیاد پر تھا
उसी बुनियाद पर मेरे महमूद गजाली का कलाम भी तवील हो गया। तो बहरहाल मोहब्बत में कलाम जो है वो तवील होता चला जाता है। तो वक्फा कर दिया अल्लाह ताला ने फतरत का जमाना, ढाई या तीन साल तक का फतरत का जमाना, और उसके बाद हजरत निकले हुए हैं बेचैनी के आलम में। वही नहीं आ रही है, आप बेचैन हैं, मोहब्बत पैदा हो चुकी है, शौक पैदा हो चुका है। बिरयानी लजीज कितनी ही तीखी क्यों ना हो, लेकिन जब अच्छी होती है ना तो नाक निचोड़ते हुए भी खाते ही चले जाते हैं। तो बहरहाल चे निस्बत खाक रब आलम पाक जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या निस्बत, समझाने के लिए मैंने कह दिया। इतनी बेचैनियों के बावजूद के जोरों से दबाया था, फिर भी वही का इंतजार फरमा रहे। निकले हुए हैं मक्का के पहाड़ों के दामन में, और जो है गैब से आवाज आई, या मोहम्मद अपने दाएं, या मोहम्मद बाएं, कोई नजर नहीं आया। या मोहम्मद ऊपर देखा तो जिब्रील अमीन असली शक्ल में, असली हजरत ने दो मरतबा असली शक्ल में देखा है, एक यहां एक मेराज में, असली शक्ल में देखा। 600 पर खुले हुए हैं, कुर्सी पर बैठे हुए हैं। हजरत डर गए और डर करके घर पे तशरीफ ले आए और फरमाया, दस से रोनी, मुझे कम्बल ओढ़ा दो, मुझे कम्बल ओढ़ा दो। मोहब्बत में महबूब अपने महबूब को मोहब्बताना अंदाज में कलाम कर रहा है, या अय्युहल मुद्दसिर, ए कमली और कर सोने वाले, उठिए, कुम फअंदिर वरब्बक फकब्बिर। हमारे हजरत ने यहां जुमला फरमाया था कि ये खिताब मोहब्बत है, जो खिताब मोहब्बत बड़ों की तरफ से दिया जाता है वो बड़ा प्यारा हुआ करता है। हजरत अली की कुनियत अबुल हसन थी, लेकिन हुजूर ने एक मरतबा मिट्टी पर सोए हुए थे और मिट्टी लग गई थी, तो हजरत ने अपने हाथों से साफ किया और अली को फरमाया, कुम या अबा तुराब, अबू तुराब उठो। हजरत अली को अबुल हसन कहता था तो खुश नहीं होते थे, अबू तुराब कहते थे तो खुश होते थे कि मेरे महबूब की रखी हुई कुन्नियत है। तो बड़ों की तरफ से जो कुन्नियत रखी जाती है, या अय्युहल मुद्दसिर, अब इसके बाद मुसलसल वही का सिलसिला शुरू हो गया। पहली वही इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी के अंदर कोई तबलीग का हुक्म नहीं था, दूसरी वही के अंदर तबलीग का हुक्म आया, कुम फअंदिर वरब्बक फकब्बिर वसयाबक फताहिर वर्रुज्ज फहजुर वला तमनुन तस्तक्सिर। शेखुल इस्लाम अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि पहली वही इकरा बिस्म से अल्लाह ने नबुव्वत अता फरमाई और सूरह मुद्दसिर से रिसालत अता फरमाई। रसूल उसको कहते हैं जो मुकल्लब बिल तबलीग और मुकल्लब बिल इंजार हो, डराने का भी मुकल्लब बनाया जाए उसको रसूल कहा जाता है। फरमाया इकरा बिस्म से नबुव्वत मिली और मुद्दसिर के जरिए से रिसालत मिली। अब जब शुरू शुरू में वही आती थी तो उस मौके पर हजरत जो है जिब्रील के साथ साथ पढ़ते थे कि कोई आयत रह न जाए, कोई लफ्ज रह न जाए, तो अल्लाह ताला ने आयत उतारी मोहब्बताना अंदाज में, ला तो हर एक भी लिसानत लताजल भी, आप न पढ़िए साथ साथ जल्दी लेने के लिए, इन अलैना जमाहु व कुराना, आपके सीने पर जमा देना और आपको पढ़ा देना, यह आपके रब का काम है। इन अलैना जमाहु व कुराना फैजा कराना हो फतबे कुराना, जब हम आपके दिल में जमा दें तो फिर उसके मुताबिक इत्तबा कीजिए। उसके और थुम्मा इन अलैना बयाना, फिर इसके मानी को बयान कीजिए। ये कुरान इस तरह पर आया, इन बच्चों के सीने में उसी रब ने महफूज किया है जिसने मोहम्मद रसूलुल्लाह के दिल में महफूज किया था। सुम इन अलैना जमाहु व कुराना, उसी ने मोहम्मद रसूलुल्लाह के दिल में जमाया और वही इन बच्चों के सीनों में भी जमा रहा है। ये कुरान अजीब व गरीब किताब है। एक मुख्तसर वाकये की तरफ इशारा कर दूं, जब करीबी मुल्क पाकिस्तान की अलाहिदगी के मसाइल चल रहे थे उस मौके पर शहाब नामी, जिनका शहाब नामा आप जानते हैं, शहाब नामा जो है ना उनका बहुत, वो जो है बड़े अजीब कलाम करने वाले थे, वो बिहार गवर्नमेंट के गवर्नर के, उस वक्त जो है गवर्नर जो थे उस गवर्नर के राइटर थे शहाब। उनको कोई जगह नहीं दी गई कि कोई मकान नहीं रहने के लिए दिया गया था, उनको गवर्नर हाउस में वो सोते थे। फिर उसके बाद उस वक्त के गवर्नर ने कहा कि अच्छा हम आपको एक मकान देते हैं, लेकिन मशहूर ये है कि उसमें जिन बहुत रहते हैं,
फरमाया मान न मान अब मैं क्या करूं, मकान की जरूरत थी, मैंने वो मकान ले लिया। अब जब मैं रात में गया तो भयानक आवाज आने लगी, वाकयतन आवाज आने लगी, और रात में आधी रात सोया तो मेरी चारपाई उठाई गई। अब मैं परेशान था कि मैं क्या करूं, बस बेचैन था। एक रात में किसी तरह निकाली, दूसरी रात में सोया तो फिर यही कैफियत। कहा मेरे पास रेडियो था, उस जमाने में रेडियो चला करते थे, तो मैंने रेडियो की आवाज बुलंद कर दी, लेकिन उसके बावजूद जो है कोई मसला हल ना हुआ। तो वो चूंकि बहुत अच्छे राइटर थे अरबी जबान के, सुनो मुझे इसको सुनाना है, उन्होंने बेहतरीन अरबी रस्मुल खत में आयतुल कुर्सी को लिख करके अपनी चारपाई के करीब रख दिया। फरमाया बड़े इत्मीनान से मेरी रात गुजर गई, आवाजें बंद हो गई। जब ये मसला हुआ तो मेरे दिल में दाइया पैदा हुआ कि लाओ और तजर्बा कुछ करो। तो मैंने उर्दू रस्मुल खत में आयतुल कुर्सी लिखी और अरबी रस्मुल खत को निकाल दिया, तो फिर जिन आ गए और शोर करने लगे। फिर मैंने हिंदी में लिखा आयतुल कुर्सी को तो मजीद शोर होने लगा। शहाब कहते हैं कि मुझे यकीन हो गया कि इसके रस्मुल खत के अंदर भी अल्लाह ने असर रखा हुआ है। जो अरबी रस्मुल खत है इसके अंदर भी अल्लाह ने असर रखा हुआ है, इसलिए अरबी रस्मुल खत बड़ा जबरदस्त रस्मुल खत है, ये मुनज्जल मिन अल्लाह है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल होता चला आया। अल्लाह ताला इस मदरसे को दीन दुगनी रात चौगनी तरक्कियों से मालामाल फरमाए और अब तआला जल्ला शान हुई इन हाफिज होने वाले बच्चों के सीने में ताकयाम कयामत कुरान को महफूज फरमाए, इनके असातिज़ा को, इनके वालिदैन को अजर अजीम और अजर जजील अता फरमाए, और इनके सरपरस्त हजरत मौलाना हबीब साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया को अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और ताला सेहत आफियत के साथ उम्मत के लिए आपके साये को बाकी रखे। गाड़ी चलती रहेगी तो सुबह हो जाएगी। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك اللهم صل على سيدنا حبيبنا وشفيعنا وسندنا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا حبيبنا وشفيعنا وسندنا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم हमारे गुनाहों को माफ फरमा, हमारे कसूरों से दरगुजर फरमा, हमें ताइबीन में से बना, आबिदीन में से बना, जाहिदीन में से बना, मुत्तकीन में से बना, मुसल्लीन में से बना, महबूबीन में से बना, ज़ालीन में से न बना, गुमराहों में से न बना, ऐ अल्लाह मग़ज़ूब अलैहिम में से न बना, जिन पर तेरा गजब नाजिल हुआ, जिस पर तेरा कहर नाजिल हुआ उनमें से हमें न बना, हमें अपने मुकर्रब बंदे बना दे, हमें अपने मुकर्रब बंदे बना दे, हमें अपने मुकर्रब बंदे बना दे। अल्लाह इन बच्चों के सीनों में कयामत तक कुरान महफूज फरमा, इनको कुरान की लाज रखने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह इस कुरान की वजह से इनको गुनाहों से बचा ले। अल्लाह इनको समझा दे कि इनके दिलों में वो कुरान है जो कुरान मोहम्मद रसूलुल्लाह के सीने पर उतरा था। अल्लाह तूने अजीम दौलत दी है, इस दौलत की कदरदानी की तौफीक अता फरमा। इनके वालिदैन और मुअल्लिमीन की मगफिरत फरमा, इनके सदके में इस पूरी मजलिस की मगफिरत फरमा, बीमारों को शिफा अता फरमा, मरहूमीन की मगफिरत फरमा, परेशान हालों की परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह बहुत सारे तेरे नेक बंदे जेलों की सलाखों के पीछे हैं मौला, जिनकी जिंदगियां बेकसूर जेलों की सलाखों के पीछे गुजर रही है, जो अल्लाह अल्लाह सिर्फ उनका जुर्म यह है कि उन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा है और कोई जुर्म नहीं है। मौला अपना फजल करम फरमा कर रिहाई अता फरमा दे। अल्लाह उनको रिहाई अता फरमा, अल्लाह उनको रिहाई अता फरमा। ऐ इलाहुल आलमीन जब तक जिलाए आबरू इज्जत ईमान के साथ जिलाना, और उठाएं तो ईमान पर उठाना, नमाजों में उठाना, तिलावत पर उठाना, दीन की खिदमत पर उठाना। ऐ इलाहुल आलमीन हमें मुजरिम की तरह न बुलाना,
हमें मुजरिम की तरह न बुलाना, अल्लाह हमें मेहमान की तरह बुला लेना, इर्जी इला रब्बिक के परवाने के साथ बुला देना। अल्लाह इस मजमे की जायज तमन्नाओं को पूरी फरमा, सबके हाजात को पूरी फरमा, हमारी दुआओं को अपने फजलो करम से कबूल फरमा। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम बिरहमतिक या रहमतुल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह। हम हजरत वाला के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि हजरत ने बावजूद मशगूली के काफ़ी वक्त हमें अता फरमाया। अल्लाह तबारक व ताला हजरत की उम्र में बरकत नसीब फरमावे। मजमे से गुजारिश है कि हजरत को निकलने का मौका दे देवे। मजमे से गुजारिश है कि भीड़ न लगावे। जिन तलबा ने इम साल पहला साल मुकम्मल किया, इंशाल्लाह आइंदा साल दूसरा साल दर्जल आलिमियत का शुरू होगा। और जो नए दाखिले लेना चाहते हैं उनसे गुजारिश है कि 15 शाबान के बाद दाखला फॉरम हासिल कर लेवे, चाहे नाजरा क्लास में हो, हिफ्ज क्लास में हो, या दर्जा आलिमियत में इब्तिदा में हो।